हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल कल गेमिंग कंप्यूटर्स। आज अपन ने पीसी बिल्ड किया है 40,000 के अराउंड और इसमें अपन ने कंपोनेंट यूज किया है Ryzen 5 का 5600X और इसमें अपन ने बोर्ड यूज किया हुआ है B550 MDS 3H DDR4 4 रैम स्लॉट्स के साथ आता है और इसमें अपन ने रैम यूज किया है T-Force की तरफ से आती है 16GB 3200 मेगा DDR4 रैम और इसमें 512GB का FPGA SSD यूज किया हुआ है। और इसमें ग्राफिक कार्ड के बारे में बात करें तो इसमें अपन ने यूज किया है 8GB का ग्राफिक कार्ड RX 580 और इसमें अपन ने पावर सप्लाई यूज किया हुआ है एंटी स्पोर्ट्स की तरफ से RX 650 80 प्लस ब्रॉन्ज। और लास्ट बट नॉट द लीस्ट और इसमें अपन ने कैबिनेट यूज किया हुआ है 4 ARGB फैंस के साथ और ये टोटल पीसी बिल्ड की कॉस्टिंग होती है 40,600 ऑल इंक्लूसिव ऑफ जीएस। थैंक यू सो मच।